नेहा के साथ अनु जैन रोहतगी, दिल्ली आज तक। अगर आप दिल्ली में अकेले रहते हैं और चाहते हैं एक कंफर्टेबल लाइफ, तो प्रगति मैदान में आपके लिए काफी कुछ है। जी हाँ, हिल्टन ने अपना स्टॉल लगाया है जहां पर बहुत ही पोर्टेबल चीजें हैं जो आपकी लाइफ को काफी आसान बना सकती है। ट्रेड फेयर में हर बार कुछ नया और कुछ हटके देखने को मिलता है। मिसाल के तौर पर हॉल नंबर 12 में हिल्टन का स्टॉल, जिसने पहली बार वॉशिंग मशीन लॉन्च की है। देखने में भले ही ये खिलौने की तरह है, लेकिन काम के मामले में एकदम सटीक है। इसके दाम भी बाकी मशीनों के मुकाबले काफी कम है। हिंदुस्तान में पहली बार ऐसी पोर्टेबल वॉशिंग मशीन का कॉन्सेप्ट लाया गया है, जिसमें 6 से 7 कपड़े हम एक बार में इसमें वॉश कर सकते हैं। ये प्रोडक्ट विद स्पिनर ड्रायर है, जिसमें हम 1.5 kg अप्रॉक्सीमेटली हम लोग स्पिनिंग एंड ड्राइंग कर सकते हैं। ये 190 वाट की मोटर पर ऑपरेट करता है, जो बहुत ही ईजीली हम इसे इन्वर्टर पर भी चला सकते हैं। यहाँ वॉशिंग मशीन के अलावा कई ऐसे प्रोडक्ट्स भी हैं जो लोगों को काफी पसंद आ रहे हैं। अगर आप पौष्टिक खाना खाना चाहते हैं तो यहाँ है एक स्टीम मशीन, जो आपके खाने को जायकेदार बनाने के साथ साथ आपकी सेहत का भी पूरा ख्याल रखेगी। अच्छा, ये जब उबाले, इसमें कोई घी नहीं, कोई कुछ नहीं है, तो बहुत अच्छा। इससे अच्छा सूप निकलता और अच्छी आलू पोटैटो वगैरह, स्वीट पोटैटो अच्छा बनता है, बहुत अच्छा है। सेहत के लिए भी स्टीम अच्छी है। तो अगर आप भी ट्रेड फेयर में आए हैं तो इन आइटम्स पर एक नजर जरूर डालिएगा। ये आपकी लाइफस्टाइल को और भी खूबसूरत बना सकते हैं। तो अगर वीकेंड के वक्त आप चिल करना चाहते हैं, रिलैक्स करना चाहते हैं और साथ ही साथ टाइम को अच्छे से यूटिलाइज करने चाहते हैं, तो प्रगति मैदान है आपके लिए एक फेवरेट डेस्टिनेशन। कैमरा पर्सन अजय के साथ शशांकी सिंह, दिल्ली आज तक। की खबरों का हिसाब सही वक्त पर 11 बजे 11 रिपोर्टर्स, सिर्फ दिल्ली आज